बिसम नाजरीन मैं हूँ वकास अजीम और आज आ, सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान से जो खबरें मौसू हुई हैं उसमें वाज तौर पर ये देखा जा सकता है कि जो जो पेश गोयाँ मैंने अपने गुज्तर वी लॉग्स में की थी वो साबित हो रही हैं मसल सबसे पहले मैंने ये पेश गोई की थी कि ये जो मुकदमा है सुबह पंजाब और सुबह खैबर पखतुखा में एलेक्शन से मुतल ये अब आइनी और कानूनी मुकदमा नहीं रहा बल्कि सियासी मुकदमा बन चुका है आज की जो पूरी अदालती कार्रवाई है उसको आप उठा कर देख लें कि कहीं पर भी कोई आइनी और कानूनी नुकता नहीं उठाया गया बल्कि सियासी नुकात के ऊपर आज दलाइल दिए गए हैं यहाँ तक कि चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान और उनका जो बेंच है वो भी पाकिस्तान की सियासत के ऊपर बातचीत करता रहा है चीफ़ जस्टिस ने भी इस बात को तस्लीम किया कि उनका जो फ़ैसला था उसमें कुछ गलतियाँ हुई हैं और ये तमाम सियासी जमातों का हक़ बनता है कि वो मिल बैठ कर बैठें और सियासी मुजात करें और सियासी जमातों ने भी इस बात को तस्लीम किया कि अदालत जो है वो दो कदम पीछे हट जाए अदालत का ये काम नहीं है कि वो सियासी मामलों में दखल अंदाजी करे हाँ अगर कहीं पर आयन और कानून के खिलाफ वर्जी हो रही है तो उसको वो देखे लेकिन चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान जो हैं वो अब भी बजद हैं कि चौदह मई का जो उनका अलेक्शन कराने का हुक्म है वो अभी तक बरकरार है ईद उल फित्र के बाद आप देखेंगे कि यकम मई शुरू हो चुकी होगी और पंद्रह मैक्सिमम दिन होंगे उम्मीदवारों के लिए अगर चौदह मई को इलेक्शन होते हैं जो कि लग रहा है कि चौदह मई को इलेक्शन नहीं होंगे क्योंकि अब बहुत सारा पानी पुलों के नीचे से गुजर चुका है सियासी जमातों को अब मौका मिल चुका है कि वो अदालती जो कार्रवाई हो रही है उसके ऊपर खुलकर तनकीद करें और सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान का जो तीन रुकनी बेंच है वो अब एक कमज़ोर विकेट पर खेल रहा है बाहिर ऐसा लगता है कि सुप्रीम कोर्ट के इस तीन रुकनी बेंच के पास कोई आईनी और कानूनी वजूहत बाकी नहीं रही हैं कि ये जो इलेक्शन है ये पूरे मुल्क में एक साथ होने चाहिए चीफ़ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान और उनका जो तीन रुकनी बेंच है वो ये कहता है कि अगर हमारी बात मान ली जाए तो फिर हम सोच सकते हैं कि इलेक्शन नबे रोज़ से आगे बढ़ाए जा सकते हैं ये अदालती बेंच ये भी कह रहा है कि अगर सियासी जमातें हमारी बात माने तो फिर हम कुछ लचक का मुजाहरा करेंगे मसलन वो क्या बात मनवाना चाहते हैं पहली बात यह मनवाना चाहते हैं कि तहरीक इंसाफ के साथ जो इतिहादी हुकूमत है वो मुखरत करे और भाई नहीं ऐसा बिल्कुल उसी तरह मुजाकर किए जाएँ जैसा कि तहरीक इंसाफ चाहती है जैसा कि इमरान ख़ान चाहते हैं ये एक किस्म के मशरूत मुकर होंगे अगर ये मुजाकर शुरू होते हैं और जो शरात इमरान खान सामने रख रहे हैं सुप्रीम कोर्ट ऑफ़ पाकिस्तान का जो तीन रुकनी बेंच है वो भी वही शरात सामने रख रहा है इमरान खान ये कह रहे हैं कि उनके ख़िलाफ़ किसी किस्म की कोई कार्रवाई ना की जाए उनके मुकदमा ख़त्म किए जाएँ उनके कारकुनों को हरासा ना किया जाए अगर वो इदारों के ऊपर बात करते हैं ख़ास तौर पर पाकिस्तान के अस्टैब्लिशमेंट के ऊपर बात करते हैं तो उनके ऊपर कोई मुकदमा दर्ज ना किए जाए सियासी जो रहनुमा हैं उनके ऊपर वो इल्ज़ाम तराशी करते हैं इसका कोई सबूत पेश नहीं करते आ, उसके ऊपर कोई कार्रवाई ना की जाए अगर इस्लामाबाद की तरफ वो एहतजाज करते हैं लॉन्ग मार्च करते हैं तो उसके ऊपर कोई कार्रवाई ना की जाए और हर रोज़ टी वी के ऊपर बैठ कर अगर वो किसी को भी बुरा भला चोर डाकू कहते हैं तो इसके ऊपर भी कोई कार्रवाई नहीं होनी चाहिए यहाँ तक कि अगर वो चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ को भी कुछ कहते हैं तो उनके उसके ऊपर भी कोई कार्रवाई नहीं होनी चाहिए बल्कि उनका ये हक है इसी तरह सुप्रीम कोर्ट का जो तीन रुकनी बेंच है वो भी ये चाहता है कि इमरान ख़ान को खुला मैदान दे दिया जाए इमरान खान का जो मुकाबला है वो इस तरह किया जाए कि इमरान खान को खुली छूट दे दी जाए इमरान खान का जो दिल करे वो करें इमरान खान जिस तारीख़ को इलेक्शन चाहते हैं उसी दिन को इलेक्शन कराया जाए और इमरान खान की मुकम्मल सपोर्ट भी की जाए अब इन हालात में जैसा कि चेयरमैन पाकिस्तान पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो जरदारी कह रहे हैं कि हमारे सरों के ऊपर बंदूक रख दी गई है और हमें यह कहा जा रहा है कि आप फौरी तौर पर बैठ जाएँ फौरी तौर पर बैठ दें आपके पास आधा घंटा है आपके पास एक घंटा है अभी अभी जाएँ मुजात करें और अभी अभी हमें फौरी तौर पर आके बताएं कि मुजात हो गए हैं मुखरत कामयाब भी हो गए हैं और इस तारीख को फला तारीख को हमने इलेक्शन कराने के ऊपर इतफाक़ भी कर लिया है सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान को यह समझना चाहिए कि जो मुखरत होते हैं ये सियासी क़तें जब शुरू करते हैं तो इसमें सियासी मामलात भी सामने आते हैं आइनी और कानूनी जो मामला हैं वो भी सामने आते हैं ये कोई गुडे गुडी का खेल नहीं है कि फौरी तौर पर आप जाएँ और एक डेट लेकर आ जाए कोई शादी की तारीख नहीं है कि फौरी तौर पर दो खानदान एक दूसरे के साथ बैठ जाएँ और किसी एक तारीख के ऊपर इतफाक़ कर लें सियासी जो जमातें हैं उनको खुला खुली छूट देनी चाहिए उनको कुछ टाइम देना चाहिए उनको कुछ रिलैक्स करना चाहिए ये जो कशीदगी इस वक्त पाकिस्तान में सियासी चल रही है और इसमें ज़्यादातर जो हाथ है वो पाकिस्तान के इस्टेबलिशमेंट का है कि सियासी जमातों को इस कदर एक दूसरे के सामने खड़ा कर दिया गया है अदालती फैसले ऐसे आए हैं कि जो सियासी जमातें हैं वो एक दूसरे के साथ बैठने के लिए भी तैयार नहीं हैं अगर ये अदालती फ़ैसले इस तरह के ना आते तो ऐसा इस तरह का माहौल ना होता मसला पंजाब में जो कुछ हुआ वो इन्हीं अदालतों की वजह से हुआ और अब जब इसम्बलियाँ तहलील करके दो सूबों में इलेक्शन की बात की गई और फिर अब आखिर में एक सूबे में इलेक्शन की बात की जा रही है तो ये भी अदालतों की वजह से हो रहा है और ख्वाजा साद रफीक बिल्कुल ठीक कह रहे हैं कि जो माजी में फ़ैसले हुए हैं उनके ऊपर उनका एतराज़ बिल्कुल बजा है अगर अदालतें इस तरह के काम ना करती तो पाकिस्तान में आज हालात बेहतर होते सियासी अदम इसकाम ना होता पाकिस्तान माशी तौर पर आगे बढ़ रहा होता दुनिया पाकिस्तान के साथ खड़ी होती है लेकिन हर वक्त हर रोज़ और हर घंटे में यहाँ पर एक तमाशा लगाया जा रहा है और सियासी जमातों के ऊपर बिल्कुल ठीक कह रहे हैं बिलावल भुट्टो जरदारी के उनके सर के ऊपर बंदूक रखी गई है और ये कहा जा रहा है कि इस पंचायत जो पंचायत लगी हुई है इस पंचायत के फ़ैसले को माना जाए और पंचायत जो है मौलाना फजल के मुताबिक इमरान खान के साथ उनकी हिमायत कर रही है मौलाना रहमान भी कह रहे हैं कि सियासी जमातें अगर लचक का मुजाहरा करती हैं तो अदालतों को भी थोड़ा सा लचक का मुजाहरा करना चाहिए और सियासी मामलों को सियासी अंदाज में आगे लेकर बढ़ना चाहिए अब ईद के बाद भी आप देखेंगे कि वो चीफ़ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान दोबारा इस केस की समाप्त करेंगे और नवे रोज़ से ऊपर का टाइम हो गया है चौदह मई को इलेक्शन होने नहीं सिर्फ़ और सिर्फ सुबह पंजाब का इन अदालतों ने मसला बनाया हुआ है और सही कह रही हैं तादी हुकूमतें कि इनको ना सुबह सिंध की परवाह है ना सुबह बलोचिस्तान की परवाह है ना इनको पाकिस्तान की मीशत की परवाह है सिर्फ और सिर्फ इनको यही परवाह है कि सुबह पंजाब में इलेक्शन हो जाए और वहाँ पर तहरीक इंसाफ की हुकूमत जिस तरह भी कायम होती है हो जाए इमरान खान की हुकूमत वहाँ पर हो जाए ताकि दो चार माह बाद अगर उसी फार्मूले के तहत इलेक्शन होते हैं तो फिर पी टी आई को इकतदार में लाया जाए इमरान ख़ान को वजीर अज़म बनाया जाए लेकिन सियासी जमातें इस पूरे प्लान की भरपूर तरीके से मजाहमत कर रही हैं और इसको नाकाम बनाने की कोशिश कर रही हैं लेकिन उनको बहुत मुश्किल का सामना करना पड़ रहा है क्योंकि उनके पास इख्तियार नहीं है जो लोग फैसले कर रहे हैं इख्तियार अभी उनके पास है और उन्होंने अगर ठीक फैसले ना किए तो ये सियासी अदम इसकाम और मुआषीदम इसकाम इसी तरह बरकरार रहेगा इस वीडियो को आप कमेंट सेक्शन में जाकर लाइक कर सकते हैं और अपनी राय का भी इजहार कर सकते हैं बहुत बहुत शुक्रिया